सो लेट्स बिगिन द ऑफिस टूर। इनिशियली एंट्री लिया, लिफ्ट से जाते ही पूल टेबल है सामने, बट हमको खेलना नहीं है, पहले काम करना है। उसके बाद मेन एंट्रेंस है, इधर से अपन एंट्री लिया। एंट्री लेते ही आपको एक विंग दिखती है, इधर बेसिकली लोग बैठ सकते हैं, इंटरव्यू देने आते हैं या जो विजिटर्स है वो। देन 2 विंग्स है, एक लेफ़्ट एक राइट। एक साइड में कोट्स वगैरह लिखे हुए हैं कुछ जो हमारे पॉडकास्ट वगैरह पे चलते हैं। एंड अनदर विंग साइड में अगर हम देखें तो एक मैप है वर्ल्ड का, जिसके ऊपर कुछ रेड हैट लगे हुए हैं कुछ कंट्रीज़ के कुछ सिटीज़ या स्टेट्स पर, जहाँ जहाँ पे हमारे ऑफिस है वहाँ पर। दैन अंदर जाके कैफेटेरिया है, एंड देन वी हैव दीज कैजुअल वर्किंग एरिया की डेस्क पे काम नहीं करना तो इधर आके काम कर लिया। देन पूरी टीम को अगर एक साथ कुछ डिस्कशन करना है तो फॉर दैट वी हैव दीज अरेंजमेंट्स। एंड अगेन चाय कॉफ़ी पे बात करनी है तो इधर आके बैठ के थोड़ा चिल कर लिया। देन अगेन कुछ टीम कोलैबोरेशन एक्टिविटी है या कुछ पूरी टीम को समझाना है ऐसा टाइप, फॉर दैट वी हैव दिस सॉर्ट अगेन अनदर मीटिंग रूम काइंड ऑफ थिंग। एंड देन वी हैव द गेमिंग रूम, माय फेवरेट वन। इधर अपना टीटी खेल लो, कभी फुटबॉल खेल लिया, कैरम, बाकी वीडियो गेम्स वगैरह की भी फंक्शनैलिटी है। एंड देन द एंड दैट्स माय डेस्क, so I'm not gonna show anything else because of privacy reasons, but yeah, that's a quick office tour